नमस्कार दोस्तों, गुरु देसी दवाखाना में आपका हार्दिक स्वागत है। और आज हम बात करेंगे जिन लोगों को खांसी रहती है, कफ की शिकायत रहती है और श्वास भी रहती है, जो नेक चलते हैं, सांस फूल जाती है, खांसी आ जाती है और कब भी वो निकाल करके फेंकते हैं। और वो लोग काफ़ी दवाइयाँ खा करके थक चुके हैं और ज़्यादातर वो लोग अंग्रेजी दवाइयों का ही सेवन करते हैं और इसका वो काफ़ी इलाज भी कराते हैं वो, लेकिन वो ठीक नहीं हो पाते हैं। जब तक दवाई खाते हैं जब तक वो ठीक रहते हैं। इसलिए हम आज उसी को देखते हुए देसी नुस्खा लेकर आए हैं, जिसे उसे बना करके उसका पूरा लाभ लेंगे और आपको पूरा इसका फ़ायदा भी पहुंचेगा। और ये होती क्यों है? जो लोग फ्रीज का ठंडा तला हुआ ज़्यादा जो सेवन करते हैं और ज़्यादा चल करके कोई भारी जो काम करके आए तो गर्म पानी को ताज़ा पानी का भी सेवन कर लेते हैं। काम करने के बाद भी ज़्यादा पानी नहीं पीना चाहिए, बैठ करके आराम से ठंडा होकर के ही आदमी को पानी पीना चाहिए, जिससे कफ खांसी का विकार बन जाता है। बहुत से भाई बहन जो खेतों में काम करते हैं और आकर के घर पे फ्रिज का पानी पी लिया तो उनको कफ खांसी बनना पक्का है। इसलिए और जो लोग दारू का जो सेवन करते हैं उसमें पेप्सी मिला करके या फ्रिज का ठंडा पानी मिला करके पीते रहते हैं तो वो लोग भी इस बीमारी के शिकार हो जाते हैं। इसलिए हमारा कहना है कि थोड़ा इन फ्रिज की लगी हुई चीज़ों को या फ्रिज का पानी का कम से कम इस्तेमाल करें, ताज़ा पानी का ही प्रयोग करें, जिससे अपना स्वास्थ्य सही रहे तो सब कुछ सही है। और वो धीरे धीरे पीते रहते हैं तो अंदर स्वेलिंग आ जाती है, पानी बैठ जाता है, अंदर सर्दी बैठ जाती है, जिससे कफ खांसी बनता रहता है। फिर जो अंग्रेजी दवाइयाँ खाते हैं, इंजेक्शन लगवाते हैं, लाभ मिल जाता है तो फिर ठीक हो गया मैं, कुछ दिन बाद उनको फिर कफ खांसी बन जाती है। तो धीरे धीरे इन्फेक्शन बॉडी में हो जाता है सर्दी का। जैसे कि मान लीजिए लोहे पे जंग लग गई, या तो उसे रेंग वाल से साफ करके पेंट कर दूं तो उसकी लाइफ बन जाती है, नहीं तो वो धीरे धीरे खाती रहती है। इसलिए अंदर में कफ खांसी ख़त्म नहीं होगा तो अंदर की हड्डियां, शरीर पूरा कमज़ोर हो जाएगा। तो इसलिए इसका पूरा ध्यान देना चाहिए। तो मेरा कहने का मतलब है, जो मैंने जो दवा बता रहा हूँ तो आपको दिखाएंगे और उसका बनाने का तरीका बताएंगे, उसे बना करके और उसका अपना लाभ उठाएं। चलिए मैं बता रहा हूँ। ये ऋषि पाउडर, सौंठ पाउडर है, ये पिसा हुआ मार्केट में मिल जाता है। और जो मुलेठी का पाउडर है ये भी मिल जाएगा मार्केट में, आप जहाँ भी रहते हैं वहाँ। और ये पीपल है, इसका पाउडर भी मिल सकता है, नहीं मिले तो अपने बाज़ार से ला करके और पीस करके इसका पाउडर बनाएं। इनको ला करके तवे पर भून करके और पीस करके और छान करके इसका पाउडर बना लें।
इन तीनों चीज़ों का बराबर की मात्रा में लेकर के और इनका कूट पीस करके पाउडर मिक्स कर करके सभी का और एक डिब्बे में रख लें। आधा चम्मच सुबह और आधा चम्मच शाम को बकरी के दूध के साथ या गर्म पानी के साथ खाने से उसको आपको लाभ मिलता जाएगा। और इसका सेवन अगर आप 40 दिन तक करते हैं तो आपको ये बीमारी बिल्कुल ठीक हो जाएगी और आपको कोई परेशानी नहीं आएगी। और इसका सेवन जब तक करें जब तक आप कोल्ड ठीक ना हो जाए। और जो भाई बीड़ी का और दारू का जो सेवन करते हैं और फ्रिज की जो ठंडी चीज़ें खाते हैं, दही मटा चावल और बाहर का जो तला 21 समोसे चटनी वगैरह जो यूज करते हैं, चाउमीन वगैरह बर्गर वगैरह, वो बिल्कुल बंद कर दें, जिससे अपना स्वास्थ्य बिल्कुल ठीक हो जाए और इसका आप पूरा लाभ लें। और मेरा कहना है कि हरी सब्जियों का ज़्यादा प्रयोग करें, जैसे पालक है, मेथी है, तोरई है, जिससे आप हरी सब्जियां खाएंगे तो नया खून का संचार होगा शरीर में, ताकत आएगी शरीर में। दूध का सेवन करने से और मेवा भी प्रयोग करें, जिससे आप पूरा लाभ मिलेगा इसका, तो उसका आप लाभ लें। और बासी रोटी बासा खाना नहीं खाना चाहिए इंसान को, उस पर भी आप ध्यान दें। बहुत से लोग रात की रखी हुई रोटियाँ भी खा ले रहे हैं, तो वो भी बॉडी के लिए नुकसान देगी इसमें। तो और गुड़ का इस्तेमाल करें और खाना खाने के बाद गर्म पानी का ही इस्तेमाल करें। ये नहीं कि ठंड गर्म कर लिया रख लिया वो फिर उससे पी लिया, ऐसा नहीं। जब भी पिए गर्म पानी ही करके पिए, ठंडे पानी से नहाना नहीं, गर्म पानी से ही नहाएं, जिससे आप जब तक नहाएं जब तक आपकी इस बीमारी पूर्णतः जड़ से ख़त्म ना हो जाए। और अंत में मैं यही कहूँगा कि मेरे बताए हुए इस नुस्खे से पूरा लाभ मिले तो बहुत ही अच्छी बात है, और नहीं तो अपने नज़दीकी डॉक्टर या हमसे संपर्क कर सकते हैं। और हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे हम नई नई वीडियो जो बनाते हैं उसका नोटिफिकेशन अब तक पहुंच जाए। और आपका अपना कोई जवाब हो तो हमें कमेंट बॉक्स में अपना नंबर भेज करके हमसे पूछ सकते हैं। नमस्कार।